हेलो दोस्तों, आपका हमारा यूट्यूब चैनल एजुकेशनल नॉलेज में स्वागत है। जैसा कि दोस्तों अभी कुछ ही देर पहले यूपी ट्रिपल एससी की एक न्यूज़ बहुत ही अच्छी खुशखबरी आई है। जूनियर असिस्टेंट का जो 4264 बच्चों का जो एडमिट कार्ड यानी कि जो टाइपिंग टेस्ट बचा हुआ था उनका एडमिट कार्ड अपलोड कर दिया गया है दोस्तों। तो 4264 बच्चों के एडमिट कार्ड जो कि 18 मार्च से आपकी टाइपिंग स्टार्ट है दोस्तों। तो उसके लिए एडमिट कार्ड आपके डाउनलोड हो रहे हैं। आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें, सेंटर देख लें कहाँ पे सेंटर गया, उसके बाद आप खूब जम के टाइपिंग करें कि आपकी जो ये वैकेंसी है ये इसमें आपको जॉब लगनी होगी। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये था अभी यूपी ट्रिपल एससी कुछ ही देर पहले अभी आयोग ने अपने एक नोटिफिकेशन जारी करके बता दिया कि उन्होंने 536 पदों का, ठीक है, 536 पदों का जो आपका लिखित परीक्षा जो आपका टाइपिंग टेस्ट बचा हुआ था 4264 लोगों का, उनका एडमिट कार्ड अपलोड हो गया। जो कि आपका एग्ज़ाम जो है टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम वो आपका 18 मार्च से स्टार्ट है और 26 मार्च तक चलेगा। जो जिन लोगों का टाइपिंग टेस्ट है, जिन लोगों का बचा हुआ था, उनसे वो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें और देख लें कहाँ पे उनका एग्ज़ाम सेंटर गया है। उसके बाद अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर दें, क्योंकि बहुत ही अच्छा मौका है दोस्तों आपको ये जॉब लेने का, जूनियर असिस्टेंट, जो कि एक अच्छी जॉब मानी जाती है, एक अच्छी सैलरी होती है। तो दोस्तों ये जॉब आपके मिस नहीं होना चाहिए। जिन बच्चों का है उनसे रिक्वेस्ट है कि वो जल्दी एडमिट कार्ड निकालो, अपनी टाइपिंग पर लग जाएँ, बहुत ही जम के टाइपिंग करें और ये जॉब वो लेके दें। तो दोस्तों इसी तरीके से आप वीडियो को देखते रहें। जैसे ही कुछ वीडियो हो, जैसे कुछ नोटिफिकेशन में मैं आपको वीडियो देकर आपको अपडेट कर दूंगा दोस्तों। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आप तक उसको नोटिफिकेशन पहुंच जाए। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।